फूल है गुलाब का चमेली का मत समझना। फूल है गुलाब का चमेली का मत समझना। नया साल मुबारक हो आपको, किसी और का मत समझना। हैप्पी न्यू ईयर। नया साल मुबारक हो आपको, ये पैगाम देते हैं आपकी जिंदगी खुशियों से भर जाए। यही दिल से दुआ करते हैं, यही दिल से दुआ करते हैं। हैप्पी न्यू ईयर, नया साल मुबारक हो।